अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब भाई दोस्तों की फरमाइश से जनाब दुध वाली बकरी लियाते हैं और चंगे हाइट कादे चे। और जनाब अक्सर दोस्त आते हैं फौजी भाई जना दुध वाली बकरी लियाओ जी 4-4 किलो 5-5 किलो दुध देती है। जनाब यह माशाल्लाह बकरी ने 4 किलो दुध है। जनाब इन्हें प्योर मजन बकरी जनाब गल्लां वाली गल नहीं, तुसीं खुद ही देखना इंशाल्लाह वीडियो नाल रहा तो अच्छी तरह इन्फॉर्मेशन दिसा है। तो लो जनाब शुरू तो जनाब जानवर को चारा वगैरह खवा के विखावन का मकसद यह होंदा बिरा कि तुहानूं पता लगे कि सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव है। उचाई जी है भी तुहानूं दस देवे कमर तक जनाब इसकी उचाई है पई 38 तो 40 इंच माशाल्लाह की उचाई ने और 100% इंशाल्लाह साडे फार्म ते आके भी तुसीं लै सकदे हो। थोड़ा जिहा रेट ज़्यादा भरना पौसी लेकिन चीज़ कमाल दी है। वीडियो ना रहे इंशाल्लाह तुहानूं अच्छी तरह इन्फॉर्मेशन देंगे। लो जनाब माशाल्लाह फेस लकौड़ा चेक कर सकते हैं, बिल्कुल तोते वाली कार और चंगी माशाल्लाह झालर है जिवें वच्छां दी होंदी है। और कन्नां दी चौड़ाई चेक करो जनाब, चौड़े कान और लंबाई माशाल्लाह चेक करो कम अज़ कम 18 इंच 17 इंच माशाल्लाह कान लंबे भी सू और चौड़ाई वाली चीज़ और बिल्कुल बरीक पशम में चिने और दूसरे सूबे चे बिराए भी तुम दस देविए। एक फिर तुम फेस नकौड़ा चेक करवा रहे हैं, बिल्कुल तोते ली कार। तो लो जनाब माशाल्लाह हवाना ही तुम विखा रहे हैं बिरा 4 किलो दुध इंशाल्लाह 2 टाइमों का कन्फर्म है माशाल्लाह हवाना ही चेक कर रहे हैं। इस दे नाल दा हवाना तुहानूं विखा के आंदी जी 6-6 लीटर दुध वाली, लेकिन बिरा इंशाल्लाह अल्लाह दे फजल करम नाल 4 लीटर दुध है 2 टाइमों का तुसीं आके चो के भी ले जा सकते हो। तो यह चीज़ होंदी है खड़ छड़ नहीं मारा जनाब, तुसीं खुद भी चेक कर सकते हैं। बिल्कुल नरम थाने, अगर खड़ होंदा बिरा तो इस तरह थान नहीं होंदा नरम, वो सख्त होंदे और माशाल्लाह अच्छे ना क्वालिटी की चीज़ ने। यह भी तुहानूं दस देवे तो माशाल्लाह चंगा हवाना इशू बिरा जेड़ा वेखे माशाल्लाह जरूर रखे बिरा। तुहानूं अज जेड़े हवाने विखा रहे आम बकरी इतने हाइट कादे चो इतने हवाने च नहीं होंदी। तो लाजरब ताज़ा सूई हुई ने, एक हफ्ता हो गया सूई हुई, तुहानूं पता भी जी हफ्ते की सूई हुई हो बिरा दो चंगा होंगे ने। यह भी तुहानूं दस दूंगा ताज़ा सूई हुई जो भी बकरी हो वो जनाब चंगा दुध देंदी है। और माशाल्लाह मझ जितना माशाल्लाह दुध दे पिया 5 लाख की 4 लाख की 3 लाख की मझ लवन में बेहतर है माशाल्लाह जितना हवाना है और जितना दुध है माशाल्लाह बकरी लवो। ये नाल दी बकरी अगर मंडी लगे जाओ जनाब लाख 1.5 लाख रुपया जो बकरी का रेट करते हैं जितने हाइट कादे चे तुसीं खुद आओ मेरे को हाइट कादी वेख के लै जाओ। ठीक है, लुडन शहर जिला विहाड़ी लुडन मेन अड्डे ते। ठीक है जनाब, UBL बैंक और PSO पंप के सामने। लेकिन जनाब साडा बिल्कुल ज्यादा मुनासिब रेट सी तुहाडी सोच तो बाद तुहानूं सस्ते रेट ते देवांगे जेड़ा बिरा कॉल करसी। इंशाल्लाह तुसीं कॉल करे इंशाल्लाह तुहाडी कॉल दी कदर करसा है। ओके जनाब, अस्सलाम वालेकुम।